Assalamualaikum everyone. Welcome to the first class of Cost and Management Accounting. The course code is ACC201 and the semester number is 3. Since we'll not be having a formal introduction as we are conducting classes online, so I'll just tell you briefly about myself. My name is Hassan Mahmood. And I've done my master's in accounting from Federation University, Australia. And I did my bachelor's in business and IT from Curtin University, Australia. Currently, I'm working for United Nations Development Program project. There I work as a consultant. And aap logon ke saath jo introduction hoga that we'll do on the MS Teams question and answer session, so that I know के class में कौन कौन मौजूद है और normal आप लोगों के क्या background है, क्या किसी का कोई accounting से related experience है या नहीं. Because if any one of you is currently working in an accounting environment, that can be very useful for others, as you can share your experience and try to guide others as to what to do and how to do to get into the market. Now, before we start the course, I'll tell you briefly about the course outline so that you know what we'll be covering throughout the semester. And I'll make sure that you get a copy of it as well. Aapke paas copy hogi, so you can, you know, use it as a reference at your own end. And बुक का जो है वो आई विल शेयर द इमेज विद यू ऑन व्हाट्सएप. वैसे मैं आपको बता देता हूँ कि दिस इज द बुक दैट विल बी फॉलोइंग. दिस बुक इज कॉल्ड कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग. इट इज द सेवेंथ एडिशन एंड इट इज अ प्रीटी गुड बुक व्हिच विल कवर प्रीटी मच ऑल द टॉपिक्स दैट आई इंटेंड टू कवर इन द क्लास. सो आई विल टेल यू द शॉप नंबर नेम एज वेल. There you can go and buy the book. So now I'll tell you about the course outline. Course description, though, from the word you can easily understand. The course is related to cost accounting and management accounting. Now, accounting has fundamentally three main branches. One is the financial accounting, then you have cost accounting, and then you have management accounting. Normally, cost and management accounting are taught together because ye ek dusre se closely interlinked hain. So what we'll be doing, we'll be doing the topics of cost accounting and we'll also be doing the topics of management accounting. Now, as you know, since we are conducting the classes online, so we will not be able to follow the standard methodology in which we conduct sessionals on the campus. We have quizzes in the class, then you know, we have class participation marks and stuff like that. So what we'll be doing is that this is the assessment type that I will follow in the class. We will have quizzes. Unki weightage hogi 20%, and after that we'll have assignments. Assignments mein hamare paas इंडिविजुअल असाइनमेंट्स भी होंगी और हमारे पास ग्रुप असाइनमेंट्स भी होंगी. आई विल ट्राई कि मैं आपको तीन असाइनमेंट्स दूं, उसमें इजी होगा आपके लिए एक तो मैनेज करना, सिंस द असाइनमेंट्स विल बी शॉर्ट एंड दैट विल गिव यू इनफ टाइम एंड फोकस टू डू द असाइनमेंट्स वेल. उसके बाद हमारा फाइनल एग्जामिनेशन होगा विच विल बी वर्थ 50%. जब तक हमारी क्लासेस ऑनलाइन हो रही हैं, सो this is the assessment method that we will follow. Let's say agar hamara campus after 1.5-2 months khul jata hai, then we can have some changes in the way I teach and changes in the way I will grade you in the class. To aapke quizzes jo hain wo quizzes honge MS Teams pe. I'm sure aapne pichle semester mein bhi wo quizzes kiye honge. So because we'll be conducting the quizzes online, so I'll try to keep the quizzes conceptual. Aapko MCQs diye jayenge ya simple numerical questions diye jayenge.
जो टॉपिक्स आप पढ़ेंगे उसके हिसाब से उन न्यूमेरिकल क्वेश्चंस को यू विल हैव टू सॉल्व। अच्छा, अब हमारा जो बेसिकली प्लेजरिज्म एंड चीटिंग है, दैट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग एथिकल वाइज भी, सो यू शुड ऑलवेज कीप इट इन माइंड। आपको जो असाइनमेंट्स मिलेंगी, आपको जो क्विजेस मिलेगा, आपको असाइनमेंट्स जो मिलेंगी उसमें इफ यू यूज एनी रेफरेंसेस फ्रॉम द इंटरनेट, इफ यू यूज एनी मटीरियल फ्रॉम द जर्नल, मेक श्योर दैट यू गिव अ रेफरेंस टू इट। आप अगर कोई टेक्स्ट कॉपी करते हैं इंटरनेट से, मेक श्योर यू राइट इट इन योर ओन वर्ड्स ताकि वो प्लेजरिज्म ना हो, बिकॉज चीटिंग इज यू नो अनएक्सेप्टेबल इन एनी एस्पेक्ट ऑफ लाइफ। फिर आपकी जो कोर्स असेसमेंट है वो नॉर्मली ग्रेडिंग का, तो आपको पता है कि आपकी ग्रेडिंग कैसे होती है, ए प्लस, ए बी, बी माइनस, ये किन उस पे स्टार्ट होते हैं। तो यू शुड ऑलवेज कीप द ग्रेडिंग सिस्टम इन माइंड एंड दिस वे यू कैन एम फॉर द ग्रेड दैट यू फील दैट यू नो यू शुड बी एबल टू गेट इन द एंड। अटेंडेंस आपकी जो है वो एमएस टीम्स पे ही होगी। आप लोगों को मैं फॉरवर्ड किया करूंगा एमएस टीम्स पे, सो यू कैन मार्क योर अटेंडेंस एंड मेक श्योर दैट यू मार्क योर अटेंडेंस बिकॉज इट इज इम्पोर्टेंट फॉर यू। अटेंडेंस इज नॉर्मली 80% एंड प्लस इज रिक्वायर्ड, सो कीप दैट फिगर इन माइंड। आपकी राइटिंग असाइनमेंट्स जो होंगी, ज्यादातर असाइनमेंट्स आपकी ऑन कंप्यूटर ही होंगी। यू विल हैव टू टाइप इन एमएस टीम, एमएस वर्ड, या फिर आपको मैं एक लेट से कोई अगर क्विज देता हूं तो अगर वो टाइपिंग का है, सो दैट ऑब्वियसली यू विल हैव टू टाइप ऑन एमएस टीम्स। इसके बाद जो आपका है माय ईमेल एड्रेस आई हैव मेंशन्ड इन द कोर्स आउटलाइन, और बाकी कोर्स डिस्क्रिप्शन जो है वो अभी मैं आपसे शेयर करता हूँ। सो हमारा जो कोर्स है इट इज टाइटल्ड कॉस्ट मैनेजमेंट अकाउंटिंग। तो हमारा हम बहुत ज्यादा फोकस करेंगे कॉन्सेप्ट ऑफ कॉस्ट, कि व्हाट इज कॉस्ट विद रिस्पेक्ट टू अकाउंटिंग। और फिर हम जो मैनेजमेंट अकाउंटिंग करेंगे इट इज ऑल्सो कॉल्ड मैनेजेरियल अकाउंटिंग। तो उसमें हम मैनेजमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे कि मैनेजमेंट को कौन कौन सी इंटरनल रिपोर्ट्स रिक्वायर्ड होती हैं फॉर इट्स फंक्शनिंग। तो आज तो वील डू नेचर स्कोप एंड पर्पस ऑफ मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन। इसमें वी विल डिस्कस द थ्री ब्रांचेस ऑफ अकाउंटिंग, फाइनेंशियल अकाउंटिंग, कॉस्ट अकाउंटिंग, मैनेजमेंट अकाउंटिंग। हम उनका डिफरेंस पढ़ेंगे। आपको मैं मैनेजमेंट और कॉस्ट से रिलेटेड चंद एक टॉपिक्स बताऊंगा विच आर डायरेक्टली रिलेटेड टू द कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग। आफ्टर दैट वी विल गो ऑन टू दी मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन, के वट दी आइडेंटिफिकेशन ऑफ डेटा, डिफरेंट सोर्सेज ऑफ डेटा, ये वो कौन सा डेटा है जो मैनेजमेंट यूज करती है, कौन सा डेटा जो है वो मैनेजमेंट को किसी दूसरे स्टेक होल्डर के साथ शेयर करना पड़ता है। देन वी विल गो ऑन टू दी कॉस्ट क्लासिफिकेशन एंड बिहेवियर, के कॉस्ट की क्या क्लासिफिकेशन है, उसमें आपकी प्रोडक्ट कॉस्ट वगैरह आती है, दैट आई विल टेल यू वंस वी गेट देयर। देन वी विल ऑल्सो डू कॉस्ट बिहेवियर, फॉर एग्जाम्पल वट इज द प्रोडक्ट कॉस्ट, वट इज द सर्विस कॉस्ट। लेट से यू कैन से दैट सर्विस कॉस्ट इज द कॉस्ट ऑफ गिविंग वन सर्विस टू योर कस्टमर। फिर कॉस्ट बुक कीपिंग एंड प्रेजेंटिंग इंफॉर्मेशन, देन वी विल ऑल्सो डिस्कस इंट्रोडक्शन टू एलिमेंट्स ऑफ कॉस्टिंग, जैसे इसमें आपका आता है वट इज जॉब कॉस्टिंग, वट इज प्रोसेस ऑर्डर कॉस्टिंग। तो ये तमाम जो आपके टॉपिक्स हैं वी विल कवर। अच्छा, ये जो मैं आपको सीक्वेंस बता रहा हूँ, दिस सीक्वेंस इज नॉट फिक्स्ड, दिस सीक्वेंस कैन चेंज अकॉर्डिंग टू योर रिस्पॉन्स, अकॉर्डिंग टू द टाइम कंस्ट्रेंट्स, अकॉर्डिंग टू द यू नो असाइनमेंट रिजल्ट्स, अकॉर्डिंग टू द क्विज रिजल्ट्स। लेट्स से इफ वी कंडक्ट क्विज नंबर वन एंड आई फील दैट some areas need to be addressed, so maybe you know we can revisit those topics, so that way we will change the flow of the topics. फिर आपका आ जाता है कॉस्ट बुक कीपिंग एंड प्रेजेंटिंग इंफॉर्मेशन,
उसमें वी विल डिस्कस के डेटा जो ग्राफ्स में होता है वो कैसे प्रेजेंट किया जाता है, हाउ डू यू रीड इट, जो टेबुलर फॉर्म में डेटा होता है उसको हाउ डू यू इंटरप्रेट इट. देन वी विल ऑल्सो डू कॉस्ट अकाउंटिंग मेथड्स आपके होंगे, फिर आपका आ जाएगा एबीसी आ जाएगा. एबीसी इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक इन कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग, इट इज कॉल्ड एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग. फिर आपका टारगेट एंड लाइफ साइकिल कॉस्टिंग आ जाएगा, फिर आपका टीक्यूएम आएगा, टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट. तो ये तमाम टॉपिक्स वी विल कवर. फिर आपकी मटेरियल से रिलेटेड कॉस्टिंग आ जाएगी कि आपका जो मटेरियल होता है उनको आप कैसे हैंडल करते हैं प्रोक्योरमेंट में, आपका जो है वो प्रोक्योरमेंट का क्या प्रोसीजर है, प्रोक्योरमेंट के लिए क्या आपके स्टैंडर्ड्स हैं जो आप फॉलो कर सकते हैं. फिर हम लेबर कॉस्टिंग पढ़ेंगे, उसमें आपकी वेज आ जाता है, आप हाउ डू यू कंट्रोल योर लेबर कॉस्ट. फिर आपका पेरोल क्या होता है, पेरोल मींस के आपकी जो सैलरीज जा रही हैं उसके जो टैक्सेस हैं, हाउ डू यू टेक केयर ऑफ दोस टैक्सेस. देन वी विल ऑल्सो डू टाइप ऑफ फैक्ट्री ओवरहेड लाइक फिक्स्ड वेरिएबल एंड सेमी वेरिएबल फैक्ट्री ओवरहेड्स. तो ऑल दीज टॉपिक्स वी विल बी कवरिंग. Then we will put a lot of emphasis on budgeting. Now, budgeting is something that will come again and again in your degree. So make sure that you follow this concept of budgeting very carefully. Phir hamari overheads ki aa jayegi. How do you apply the actual overheads? Or आपकी कॉस्ट अकाउंटिंग टेक्निक्स में आ जाएंगी, मार्जिनल कॉस्टिंग वगैरह आ जाएगी, डायरेक्ट कॉस्टिंग आ जाएगी, एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग आ जाएगी. फिर आपके मार्जिनल कॉस्ट जो मार्जिनल कॉस्टिंग है उसके जो टेक्निक्स हैं उसको कैसे, हाउ डू यू मेजर इट. तो ये तमाम चीजें वी विल बी कवरिंग थ्रू आउट दी सेमेस्टर. ये बजटिंग में आप देखेंगे इस कोर्स आउटलाइन में बजटिंग पे बहुत ज्यादा फोकस किया गया है. ये जगह जहाँ आपको बजटिंग का वर्ड लगेगा उसकी वजह है कि इट इज यू कैन से वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स व्हेन इट कम्स टू कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग. इसमें आपके जो चंद एक और आएंगे जैसे कि आपकी जॉब ऑर्डर कॉस्टिंग इज आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. देन क्योंकि नॉर्मली कॉस्टिंग इज रिलेटेड टू योर मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस. फॉर एग्जाम्पल आप एज अ कंपनी इफ यू प्रोवाइड सर्विसेज टू अ कस्टमर देन यू हैव टू फिगर आउट what does that service cost you, how can you minimize the cost of that service, aur us service ki cost ko aapne, how do you absorb it into your system. To ye tamam cheeze jo hain ye cost and management accounting se related hain. Fir aapki aa jati hai mixed and yield variances. Then we will also discuss variance. Now what is a variance? वेरियंस होता है, एक तो आपका स्टैंडर्ड बन जाता है. फॉर एग्जांपल आप कहते हैं कि इफ वी मेक अ प्रोडक्ट प्रोडक्ट एक्स तो उसको मैन्युफैक्चर करने के लिए हमारा कॉस्ट आती है वो है ए और जो आपकी एक्चुअल कॉस्ट आती है वो बी आती है. नाउ सिंस वी अज्यूम दैट ए इज नॉट इक्वल टू बी इट मींस जो आपने कॉस्ट एस्टिमेट की थी जो आपकी एक्चुअल कॉस्ट है वो उससे डिफरेंट है. इट कैन बी हायर और इट कैन बी लोअर देन इट. तो उसमें आपको वेरिएंस का सिस्टम आता है कि हाउ डू यू मेजर इट, हाउ डू यू फिगर आउट कि आपकी जो ये वेरिएशन इन कॉस्ट आ रही है ये किन तरीकों से आ रही है. तो दिस इज द कोर्स आउटलाइन एंड इसमें मैंने तमाम बेसिकली टॉपिक्स मेंशन किए हैं जो हम कवर करेंगे. बहुत से टॉपिक्स जो हैं वो हो सकता है इसमें मेंशन ना हुए हो या कम मेंशन हुए हो जिनको आगे जाके वी विल डिस्कस इन डिटेल्स. Now this is the end of lecture number one. Is lecture number one ko we will discuss in detail in the first class which we will have coming Monday. So make sure that you have a copy of it when we start the lecture. Aur ab jo lecture number two or three hai hamare usme aage jaake we will start discussing the basics of cost and management accounting. We will discuss the concept of cost as well. So this is the end of lecture number two. Sorry, this is the end of lecture number one. Thank you.